तो तेरह चैप्टर साधु स्वाध्याय सोल्यूशन प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखे तो पहलो प्रश्न कवि भक्तगण को कौन से गुण ग्रहण करने की बात करते हुए व्यंग्य करते हैं तो हाथ में गौमुखी लेकर ईश्वर स्मरण करना बीजू आजकल के साधु के सामने कोई तर्क करने आए तो वे क्या युक्ति करेंगे तो अपनी पोल खुल न जाए इसके लिए मौन रहेंगे प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर पहलू दिखावा करते हुए साधु कैसा व्यवहार करता है तो दिखावा करते हुए साधु हाथ में गौमुखी लेकर माला फेरता रहता है और ऊपर से विनम्र बना रहता है और अंदर से छल कपट करने से नहीं चुकता। बीजो प्रश्न साधु उपदेश देने के लिए झोपड़ी कहाँ बनाते हैं? तो साधु उपदेश देने के लिए झोपड़ी शहर से दूर बगीचे में बनाते हैं त्रीज तो दम्भी साधुओं को किस बात का भय सताता है तो दम्भी साधुओं को इस बात का भय सताता है कि यदि कोई तर्क करने के लिए आ जाए और वे उसका उचित जवाब न दे पाए तो उनकी पोल न खुल जाए

पहले ढोंगी साधु भक्त जनों को क्या उपदेश देते हैं? तो ढोंगी साधु अपने भक्त जनों को उपदेश देते हैं कि वे अपने हाथ में गौमुखी लेकर माला फिराने का ढोंग करते रहे ऊपर से विनम्र और सज्जन दिखने का ढोंग करते रहे पर अंदर से छल कपट करने से न चूटे शहर से दूर झोपड़ी बनाकर निवास करे और सिर मुंडाकर चंदन आदि से श्रृंगार करते रहे मौन व्रत धारण करे फल की इच्छा न करे नर्क की परवाह न करे और खूब पाप ढोंगी साधु मौन व्रत क्यों धारण करते हैं तो ढोंगी साधुओं के पास कभी कभी कुछ लोग विभिन्न विषयों पर तर्क करने के लिए आते हैं वे साधुओं से अपने प्रश्नों के उत्तर की अपेक्षा करते हैं ढोंगी साधु इस प्रकार के प्रश्नों के उत्तर से अनभिघ्न होते हैं ऐसे अवसर पर ढोंगी साधुओं के समक्ष धर्म संकट पैदा हो जाता है इस समस्या से निपटने के लिए ढोंगी साधु करने का बहाना बना लेते हैं युक्ति अपनाने से ढोंगी साधुओं से कोई भी व्यक्ति तर्क करने की हिम्मत नहीं करता चौथु तो साधु प्रदेश काव्य में काका हाथ रसी ने किस पर व्यंग्य किया है तो साधुपदेश काव्य में कवि काका हाथ रसी ने उन अनपढ़ और ढोंगी लोगों पर व्यंग किया है जो अपने आप को साधु के रूप में पेश करते हैं और वास्तविक साधुओं की भूडी निकल कर अपना उल्लू सीधा करते हैं। इन लोगों को ज्ञान बातों से कुछ लेना देना नहीं होता और वे ज्ञान की या परीक्षा की घड़ी आने पर मनोव्रत धारण करने का बहाना बना लेते हैं ये बड़े से बड़ा पाप करने से भी नहीं डरते निम्न निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पोल खोलना रहस्य प्रकट करना ढोंगी बाबा की पोल खुल गई पांचव निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखिए उदंड शब्दों के विशेषण बनाइए स्वर्ग स्वर्गीय चमक चमकीला तर्क तार्किक धर्म धार्मिक दे, नगर नागरिक निम्नलिखित शब्दों को संज्ञा बनाइए नम्र नम्रता का ગુણ ભયભીત શબ્દો કે ક્રિયાવાચક સંજ્ઞા ક્રિયા ઉપદેશ ઉપદેશક ધર્મ ધાર્મિક તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાના મૂજાના સોલ્યુશન અહીં પૂર્ણ થાય છે આનું પીડીએફ મેં કીધું એમ તમને ક્યાંથી મળી જશે તમામ વિષયનું એપ્લિકેશનમાંથી તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ચોક્કસથી જાણ કરો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબ્સ્ક્રાઇબ કરો અહીં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત